हेलो गाइस, मैं आपको लेके आ चुका हूं अंदर सेक्टर 57 पैरागॉन के अंदर कंस्ट्रक्शन दिखाने के लिए। लाइव कंस्ट्रक्शन ये चल रहा है, आप कंस्ट्रक्शन देख सकते हो। बेसमेंट का काम ऑलरेडी कंपनी ने डन कर दिया है। तो M3M कंस्ट्रक्शन करने में आज की डेट में नॉर्थ इंडिया का नंबर 1 डेवलपर है। अगर वो 3 साल बोलता है तो 2 साल के अंदर आपको पोजीशन दे देता है। तो अगर मैं इसी प्रोजेक्ट की बात करूं तो 2 से 2.5 साल के अंदर ये प्रोजेक्ट आपका डिलीवर हो जाएगा। आप खुद देख सकते हो कंस्ट्रक्शन कितनी तेजी से चल रहा है। कोई ऐसा पार्ट नहीं है जहां पे लेबर नहीं है, जहां पे कंस्ट्रक्शन नहीं चल रहा है। ये सारी चीजें आप अपनी खुद लाइव देख सकते हो। ये लाइव वीडियो चल रही है, आप खुद देख सकते हो सारी चीजें। तो इस तरीके के डेवलपर के अंदर अगर आप पैसा लगाओगे तो 100% मैं बोलता हूँ, 100 नहीं मैं 200% बोलता हूँ कि जिस दिन ये प्रॉपर्टी डिलीवर हो रही होगी, जो भी पैसा आज आप लगा रहे हो सेम पैसा आप लेके निकल जाओगे इस प्रॉपर्टी। अगर आप 50 लाख रुपए लगाओगे तो उसके ऊपर 50 लाख रुपए लेके निकल जाओगे। 5 करोड़ रुपए लगाओगे तो 5 करोड़ रुपए लेके निकल जाओगे।